ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो ऐसा कोर्स करना चाहते हैं जिसको करके वो अपना फ्यूचर सिक्योर कर सके। तो एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट प्रोवाइड कर रहा है एडवांस लैपटॉप रिपेयरिंग कोर्स, जिसको करके आप जॉब के साथ साथ अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। एडवांस लैपटॉप रिपेयरिंग कोर्स में आपको माइक्रो लेवल से लेकर आईसी लेवल तक का काम सिखाया जा रहा है, जिसमें आपको सीपीयू, मदरबोर्ड, एसएमपीएस, असेंबलिंग, डीअसेंबलिंग, ट्रबल शूटिंग, डेड लैपटॉप रिपेयर, ऐसे कई लेटेस्ट टॉपिक्स पे रिपेयरिंग सिखाई जाएगी। एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट के ट्रेनर्स 15 प्लस इयर्स एक्सपीरियंस हैं, जिन्होंने कई सर्विस सेंटर्स पे काम किया है। वही ट्रेनर्स आपको 100% लाइव प्रैक्टिकल क्लासेस देंगे और साथ ही लेटेस्ट मशीन्स जैसे बीजीए मशीन, ओसीए मशीन, इन मशीन्स पे काम सिखाया जाएगा। जब तक आप खुद से लैपटॉप रिपेयर नहीं कर लेते हैं, तब तक हमारे ट्रेनर्स आपको ट्रेनिंग देते रहेंगे। हमारे बहुत से स्टूडेंट्स कोर्स करने के बाद लाखों में अर्न कर रहे हैं। तो क्या आप भी लाखों रुपए कमाना चाहते हैं? तो आज ही ज्वाइन करिए एक्सपर्ट इंस्टीट्यूट का एडवांस लैपटॉप रिपेयरिंग कोर्स। मिलते हैं क्लास में। बाय।